यह है बजाज का इलेक्ट्रिकल बजाज फ्लोरा का 3 लीटर वाटर हीटर किचन एंड बाथरूम के लिए। चलो इसे इंस्टॉलेशन करते हैं। डबल सपोर्ट से सपोर्ट इसलिए कर रहे हैं ये गिरे नहीं। इसका मेजरमेंट 14 सेमी आ रहा है। हमने पहले से 2 किले लगा दी। अब दूसरे का मेजरमेंट करते हैं सपोर्ट का। 15.5 आ रहा है सेमी। दीवार पे मार करके उसके बाद में ड्रिल से होल किया जाएगा। कौन से एंगल वाल में पानी आ रहा है? देख लो इस एंगल वाल से पानी आ रहा है। अब इस लीड पाइप को इनपुट के अंदर कनेक्ट करेंगे। दूसरी लीड पाइप को दूसरे एंगल वाल से कनेक्ट करेंगे।
दूसरी लीड पाइप आउटपुट होती है। चलाने के लिए सप्लाई से कनेक्ट करना होगा। इस वायर पर 3 पिन टॉप लगाना होगा। पिन रख दो नीचे। सप्लाई से कनेक्ट कर दिया। चलो इसे देखते हैं ऑन ऑफ करके। पानी कैसा आ रहा है? पानी एकदम गर्म आ रहा है। वापस